एंगल ग्राइंडर नहीं चले तो ऐसे सही कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे कार्बन को चेक करते हैं। तो यहाँ पे कार्बन कैप निकाल के देखेंगे, यहाँ पे तो इसका जो कार्बन को नीचे की तरफ धक्का देता है वो यहाँ पे फंसा हुआ है, इसको हम सीधा कर लेंगे। अगर वो भी सही रहे तो फिर स्विच को एक बार चेक कर लें और लीड वायर भी चेक कर लें। अगर 3 चीज़ आप चेक करते हैं तो बिल्कुल आपका प्रॉब्लम मिल जाएगा। तो इसमें कार्बन का ही प्रॉब्लम था, तो देखेंगे ये बिल्कुल ओके हो गया है। तो ऐसे आप भी सही कर सकते हैं। तो फॉलो करें मेरे भाई, बिल्कुल मास्टर बना दूंगा।